बांसवाड़ा डूंगरपुर सांसद राजकुमार रौत ने लोकसभा में एक प्रश्न पूछा कि भाई साहब आप ये बताइए कि हिरासत में लेने के बाद किसी बंदी की अगर मौत हो जाती है तो उसका जिम्मेदार कौन है और ऐसा क्यों हो रहा है, और पूरे देश भर में आखिर कितने ऐसी मौतें हुई हैं जो लोग बंदी थे, हिरासत में थे, जेल के अंदर थे। तो भाई साहब जवाब आया है कि 2025-26 के बीच करीबन 170 मौतें हुई है, यानी एक साल में 170 मौतें हुई है पूरे देश में, पूरे भारत में, जिसमें टॉप 3 में हमारा राजस्थान भी है, क्योंकि राजस्थान में पिछले एक साल के अंदर 18 ऐसी मौतें हुई है जब वो मुजरिम हिरासत में है। और राजकुमार रौत का ये सवाल वहां उठाना इसलिए मुझे थोड़ा लाजमी रखा और आदिवासियों से इसलिए कनेक्ट हुआ ये, क्योंकि सितंबर 2025 का मामला है। 25-26 सितंबर को दिलीप नाम के एक व्यक्ति को, दिलीप आहारी, उसकी उम्र भी ज्यादा नहीं थी, 19-20-22 साल का ये लड़का था, डूंगरपुर का ही है, बांसवाड़ा डूंगरपुर सांसद जो राजकुमार रौत है उनके ही क्षेत्र का है। अब सितंबर 2025 में दोवड़ा थाना पुलिस ने चोरी के शक में, चोरी का मतलब शक था, कंफर्मेशन भी नहीं था, इसलिए हिरासत में लिया था। अब क्या कुछ हुआ उन 2-3 दिनों में कि 30 सितंबर को इलाज के दौरान दिलीप की मौत हो जाती है। उस वक्त भी बहुत हाहाकार मचा था कि ऐसा क्यों हुआ था, इंसाफ मिले ना मिले वो सारी बातें एक और रह जाती है, लेकिन ऐसा हो क्यों रहा है, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। और अगर राजकुमार रौत ने लोकसभा में प्रश्न उठाया, उनके साथ एक और सांसद थे जिन्होंने इस मुद्दे पर बात की थी। अब जवाब बहुत ही आसानी से मिल गया कि इतने साल में इतनी मौतें हुई हैं, उसमें राजस्थान इस नंबर पे आ रहा है। लेकिन राजकुमार रौत ने इस मुद्दे को लेकर ट्वीट किया है, हिरासत में हुई मौतों के ताजा आंकड़े बेहद चिंताजनक है। लोकसभा में मेरे प्रश्न के जवाब में गृह मंत्रालय ने बताया कि हिरासत के अंदर वर्ष 2025-26 में देश भर में 170 मौत हुई है, जिनमें हमारा राजस्थान 18 मौतों के साथ संपूर्ण देश में दूसरे स्थान पर है। ये आंकड़े पुलिस के आला अधिकारियों और न्याय व्यवस्था पर गंभीर सवाल खड़े कर रहे हैं। इसमें राजस्थान पुलिस अपनी जवाबदेही कब देगी? आदिवासी और कमजोर वर्गों के साथ अन्याय किसी भी कीमत पर स्वीकार नहीं किया जाएगा। अब देखिए, एक और तो वो पार्टी के सांसद जो आदिवासियों के लिए लड़ाई लड़ रही है, बांसवाड़ा डूंगरपुर उनका क्षेत्र है, उसी के वो सांसद है, उसी क्षेत्र की बात थी जो मैंने आपको दिलीप आहारी की बताई। इनके अलावा भी जो 17 लोग, यानी कि दिलीप आहारी उनमें से एक होगा 18 में से, बाकी के 17 लोग भी इर्द गिर्द के एरिया के होंगे, पूरे राजस्थान भर के भी होंगे। लेकिन राजकुमार रौत का साफ कहना है कि आदिवासियों के साथ ऐसा अत्याचार बर्दाश्त नहीं होगा। इसका जवाबदेही कौन है ये भी आप हमें बताइए, और राजस्थान पुलिस में से कौन इसकी जिम्मेदारी ले रहा है कि हिरासत के दौरान जो मौतें हुई हैं वो किसकी वजह से हुई है। अब ये मुद्दा अगर लोकसभा में उठाया गया है एक सांसद द्वारा, तो सोच विचार का विषय तो है। अब देखते यही है कि राजस्थान में राजस्थान सरकार, राजस्थान प्रशासन या फिर पुलिसकर्मी जो सभी लोग हैं वो किसको जिम्मेदार ठहराएंगे और इस पर क्या जवाब देंगे, जब ये सवाल खुद सांसद महोदय ने किया है ट्विटर पर। रुकिए और जरा ध्यान से सुनिए, क्या आप हमारे इन खबरों से अपने व्यापार को भी बढ़ाना चाहते हैं? तो आप भी खबरों के दौरान इस तरह के एलिमेंट्स पर अपना विज्ञापन दे सकते हैं, या फिर ऐसे खबर के 1 मिनट बाद अपना पूरा विज्ञापन डलवाएं, जो कि 8 लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर्स और फॉलोअर्स वाले द फैक्ट इंडिया चैनल्स और पेजेस से राजस्थान के कोने कोने में पहुंचेगा, और इससे आपका व्यापार, ब्रांड सब कुछ बढ़ेगा।